हमारे बाप दादा दिल्ली पंजाब खटते खटते बूढ़ा हो गए। बिल्कुल। हम लोग भी आधा बाल पका लिए, आधा बाल खिया लिए, लेकिन अभी तक बिहार के सरकार, चाहे आरजेडी हो, चाहे नीतीश हो, चाहे मोदी हो, किसी ने ना सोचा, किसी ने नहीं सोचा। हम लोग कौन अभी प्रशांत किशोर जो गरीबों के हक और अधिकार की बात कर रहा, पलायन की बात कर रहा, शिक्षा की बात कर रहा। हमारी बिहार सरकार जो भी चली गई है उस हिसाब से हमारे बिहार के लोगों को शिक्षा प्रोवाइड नहीं किया गया कि अपने हक और अधिकार के लिए कैसे लड़ा जाता है, कैसे जीता जाता है। यही लड़ाई लड़ने के लिए प्रशांत जी आए।